हेलो गाइस, आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ डेमोलिशन डर्बी 2 के रेसिंग में आप कैसे फर्स्ट आ सकते हैं। मैंने आपको डिमोलिशन का तो दिखाई दिया है, मीन्स लड़ाई जो करते हैं उसका वीडियो मैंने आपको दिखाई दिया है। तो आज मैं आपको रेसिंग में कैसे फर्स्ट आ सकते हैं मैं आपको दिखाने वाला हूँ इस वीडियो में। तो फिर देखते जाइए वीडियो। तो फिर आपको तो हर एक समय लेफ्ट साइड में रहना है, शॉर्टकट रास्ता आपको लेना है, शॉर्टकट रास्ते जैसे कि इस, और आपको ट्रैक में बहुत ही कम रहना है। ऐसे रास्ते आपको पहले बहुत अपनाना है। तो फिर मैप में देख ही सकते हैं कि कितने सारे मेरे पीछे हैं। आपको हमेशा शॉर्टकट रास्ते का इस्तेमाल करना है। और देखिए मेरे सामने ही फाइनल लैप है। तो फिर और ये फर्स्ट आप देख सकते हैं, मैंने 10 लोगों के साथ खेला था। इनका भी रनिंग दिखा रहा है, मेरा टाइम शट हो चुका है 10। तो देखिए मेरा फर्स्ट है ड्यू क्लासिक। तो फिर आप देख चुके हैं। तो फिर अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो फिर लाइक कर दीजिएगा, कमेंट भी कर दीजिएगा। और अगर आपको कुछ और वीडियोस देखना है तो फिर मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं आप। थैंक यू।